अजीम हैवी वर्क है। हेवी वर्क है ये कै किलो का भाव 80 की 90? जी। हाँ 90 किलो का ना। 90 किलो अकेला उठा ले बे। मैं अकेले के नहीं उठाओ यार, सुनो वही गड़बड़ाई। ये 90 किलो का जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये आदमी अकेले लेके जा रहा है। आई हमारे कंपनी के चाचा हो पूर्णिया मनई। वाला है 90 किलो कहाँ से आई?